हाय फ्रेंड, मैं राजीव। मैं आपको मेरा यूट्यूब चैनल को स्वागत करता हूँ, CNC लर्निंग सेंटर। हियर वी डिस्कसिंग अबाउट दैट मशीन G कोड एंड मशीन M कोड। हियर इज मशीन M कोड। फ्रेंड्स, हम ऐसा प्रोफाइल बनाएंगे तो CNC मशीन में हमको पूरा G कोड और M कोड का बारे में पूरा जानकारी होना चाहिए। इसलिए लेट्स गो एंड नो CNC G कोड एंड M कोड। फ्रेंड, G कोड इतना आसानी बात नहीं याद रखना, इसलिए मैं एक फॉर्मूला यूज किया है जो यूजेबल G कोड्स एंड M कोड्स आपको आसानी से याद रहे। जो यूजेबल G कोड्स प्रोग्राम में यूज होता और M कोड प्रोग्राम में यूज होता, हम लोग को बस उतना ही G कोड को याद रखना और दूसरा को इतना ध्यान नहीं देना। इसलिए मैं आज मशीन G कोड और मशीन M कोड का बारे में, प्रोग्रामिंग का G कोड M कोड का बारे में बताएंगे। तो फ्रेंड्स, ध्यान से देखिए और शुरू से अंत तक देखिए, और वीडियो अच्छा लगे तो आपके फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। इधर मैं G कोड का पूरा लिस्ट इधर लिखा हूँ, यहाँ से ले तक, पूरा यहाँ तक। चलो फ्रेंड, हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे G कोड का बारे में। तो मैं यहाँ से बता देता कि यहाँ पे जो मैं हाईलाइट किया होगा ये इम्पोर्टेंट है और वो भी यूज होता है, लेकिन इतना प्रोग्राम में यूज नहीं हुआ, इसलिए मैं हाईलाइटेड किया जो G कोड आपको ज्यादा से ज्यादा याद रखना चाहिए। ओके, G00 रैपिड मूवमेंट स्ट्रेट मोशन में, और G01 linear straight movement and G02 linear interpolation clockwise and G03 linear interpolation counterclockwise। तो फ्रेंड्स, बेसिकली प्रोग्राम में G कोड ज्यादातर यूज होता है G00 and G01, G02 and G03। सो G0 and G01, G02, G03 के बारे में पूरा क्लियरली फंडा क्लियर कीजिए, जो कि आपको प्रोग्राम समझने में आसान होता। तो चलो फ्रेंड, मैं G0 का बारे में बता रहा हूँ। G0 मीन्स टूल प्लंजिंग हियर एंड यहाँ से यहाँ तक टू फास्ट और रैपिडली जाएगा, इसलिए हम G0 यूज करते। ओके, यहाँ पे जो G01 के लिए टूल प्लंज इधर हुआ, और यहाँ से ऐसे पूरे ऐसे प्रोफाइल के हिसाब से, कोऑर्डिनेट के हिसाब से आप जितना फीड दिया होगा उतना फीड में लिनियर स्मूथली फीड के हिसाब से वो ट्रैवल करेगा, इसलिए हम G01 यूज करते हैं। और G02 ये है कि हमारा टूल प्लंज होने का बाद जो पाथ में रनिंग होगा उसको क्लॉकवाइज मोशन में जाएगा। सपोज यहाँ से स्टार्ट किया तो ऐसे स्टार्ट करना चाहिए, ऐसे जाए तो ये ऐसा, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में वो टूल पाथ मूवमेंट करेगा। देखो इधर में लिखा है, यहाँ से प्लंज होने के बाद इधर से ये रोटेशनली क्लॉकवाइज में वो जा रहा। ओके, ऐसे, इसलिए हम G02 यूज करते। बेसिकली वो रेडियस पर्सन में हम यूज करेंगे, जहाँ पे रेडियस प्रोफाइल आता है, इस तरह हम G02, G03 यूज करेंगे। और G03 टूल, ये टूल इधर से स्टार्ट करे तो ट्रैवल मोशन उसका काउंटर क्लॉकवाइज में होता, जो काउंटर क्लॉकवाइज में लेफ्ट साइड को होता। ओके, देखो इधर आरो मार्क दिया है मैंने, आरो मार्क के हिसाब से इधर से ऐसे यहाँ से जाए तो ऐसा पूरा लेफ्ट हैंड साइड में जा रहा। ओके, इसलिए हम G03 सेम ऑल्सो जहाँ पे रेडियस प्रोफाइल आ रहा हम उधर G03 यूज करेंगे। ओके फ्रेंड, क्लियर। अगेन G04 का मतलब डुएल का मतलब क्या है ना, थोड़ा ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा कुछ सेकंड रुकने के बाद फिर स्टार्ट होता। G04 आफ्टर देन G10 ऑफसेट वैल्यू सेटिंग, देन G15 और G16 ये क्या होता है ना, हमारा पोलर कोऑर्डिनेट कमांड कैंसिल। ओके, G15 में पोलर कोऑर्डिनेट कमांड कैंसिल और G16 पोलर कोऑर्डिनेट कमांड एक्टिव।
G17 इसलिए मैं हाईलाइट किया कि ये मैक्सिमम प्रोग्राम में हम 2D प्रोग्राम में यूज करते हैं, जो XY प्लेन सिलेक्शन जेड टूल हो रहा है जेड एक्सिस में। इस याद रखिए G17 XY प्लेन सिलेक्शन। आफ्टर देन G18 XY प्लेन सिलेक्शन टूल एंड tool with the y axis and G19 YZ plane selection tool x axis। G20 यूज होता, लेकिन हमारा इधर मैक्सिमम मैट्रिक सिस्टम में यूज हो रहा है, इसलिए हम G20 यूज ना करके G21 यूज कर रहा है, इसलिए मैं हाईलाइट किया G21 को। ओके, G27 रेफरेंस पोजीशन रिटर्न चेक एंड G28 होमिंग पोजीशन, जो रिटर्न टू रेफरेंस पोजीशन है, इसको बोलते हैं हम होमिंग। होमिंग में हम यूज करते हैं। G40 टूल रेडियस कॉम्पनसेशन कैंसिल, मतलब टूल प्लंजिंग हुआ तो वो कोऑर्डिनेट के हिसाब से सेंटर में जाएगा। ओके, G40 मतलब टूल रेडियस कॉम्पनसेशन कैंसिल। G41 टूल रेडियस कॉम्पनसेशन लेफ्ट साइड एंड G42 टूल रेडियस कॉम्पनसेशन राइट साइड। हियर इज ए एग्जांपल कैसे आपको G40, G41, G42 आसानी से समझ सकते हैं, इसलिए मैं ये एग्जांपल लिया है। ये मान लो आपका एक टूल पाथ, जो आपका कोऑर्डिनेट के हिसाब से ये टूल पाथ क्रिएट हुआ है, टूल पाथ के हिसाब से हमारा टूल मूवमेंट होगा। G40 में मैं बोला था टूल का सेंटर है, टूल सेंटर, ये सेंटर में वो मूवमेंट करेगा, इसलिए हम G40 यूज करते। और G41 हम यूज करें तो ये सेंटर से क्या होता है, ये सेंटर से हमारा टूल लेफ्ट साइड में मूव करेगा, इसलिए हम G41 यूज करते। ओके, टूल कंपनसेशन रेडियस लेफ्ट साइड। और ये G42, ये जो G42 होता है, इससे क्या होता है ना, आपको टूल पाथ का राइट साइड में मूवमेंट करता है, वो जो रेडियस है ना वो टूल पाथ का राइट साइड में जाता है, इसलिए हम G42 यूज कर रहे हैं। ओके, तो फ्रेंड्स G42 जाने के बाद अभी G43 आ रहा है। G43 में क्या होता है, टूल लेंथ कंपनसेशन पॉजिटिव। मैं बोला था जो प्रीवियस प्रोग्राम में Z0 से वो पॉजिटिव डायरेक्शन में टूल रहता कंपनसेशन हो गया। G44 टूल लेंथ कंपनसेशन नेगेटिव साइड, जो कि नेगेटिव डायरेक्शन में हम मैक्सिमम यूज नहीं करते, इसलिए मैं हाईलाइट नहीं किया। G49 को यूज की हाईलाइट किया है। G49 टूल कंपनसेशन कैंसिल, जो हम कंपनसेशन लगा हुआ है उसको कैंसिल करने के लिए हम G49 यूज करते, इसलिए कि प्रीवियस प्रोग्राम का जो टूल रेडियस और जो भी है उसको कैंसिल करने के लिए हम लगाते। और G52 और लोकल कोऑर्डिनेट सिस्टम सेटिंग होता, और G53 machine coordinate system setting एंड G54 से लेके G59 तक हमारा कोऑर्डिनेट, जो प्रोग्राम का वर्क कोऑर्डिनेट सिस्टम 1 2 3 4 5 6 तक, G54, G55, G56, G57, G58 एंड G59। यहाँ से हम जॉब का जो वर्क कोऑर्डिनेट सिस्टम जो होता है ना, यहाँ पे हम सेव कर सकते, इसलिए इसको मैं पूरा यहाँ से यहाँ तक हाईलाइट नहीं किया, लेकिन इसलिए एरो मार्क दिया है। ओके, आफ्टर देन आ रहा G60 कोऑर्डिनेट सिस्टम ऑन रोटेशन में, और G69 कोऑर्डिनेट सिस्टम ऑफ, G80 कैन ड्रिल साइकिल। तो फ्रेंड्स G80 से लेके G86 तक ये है हम पे बेसिक का इम्पोर्टेंट चीज है, वो CNC मिलिंग का वो साइकिल पैरामीटर का G कोड है, जो ज्यादातर यूज होता है। G80 मतलब कैन ड्रिलिंग साइकिल, G81 डीप ड्रिलिंग साइकिल, जो CD हम बेसिकली CD जानते हैं उधर यूज होता, और G83 पैक ड्रिलिंग साइकिल, G84 टैपिंग साइकिल, G85 रिमिंग साइकिल एंड G86 बोरिंग साइकिल। G90 एब्सोल्यूट मोड और G91 इंक्रीमेंटल मोड, G92 कोऑर्डिनेट सिस्टम सेटिंग। ओके, जो कोऑर्डिनेट सिस्टम सेटिंग बेसिकली G92 हास कंट्रोलर में वो वर्क कोऑर्डिनेट का लास्ट में रहता, वो लास्ट में इसलिए रहता कि हम वो शिफ्टिंग वैल्यू डाल सकते। ओके, ये याद रखिए G92 में हम टेम्पररीली
शिफ्टिंग वैल्यू डाल सकते हैं। G94 फीड पर मिनट उसको, और G95 फीड पर रिवोल्यूशन, G97 कांस्टेंट स्पिंडल स्पीड फॉर टर्निंग में ये यूज होता है। G97 टर्निंग में स्पिंडल स्पीड के लिए। G9080 रिटर्न टू ड्रिलिंग सेफ्टी हाइट, और G99 रिटर्न टू रिट्रैक्ट हाइट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक जरूरी बात मैं बोलूँगा कि G98 और G99 यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट, उसका यूज क्या है और कैसे यूज करना वो ड्रिलिंग प्रोग्राम में आता है। G98 और G99 इसका महत्व में अगला वीडियो में आपको बताएंगे, इसलिए आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए, और मैं वीडियो अपलोड करे तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेंगे। तो देखते रहिए, एंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और कमेंट डालिए, एंड आपकी फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। ओके, थैंक यू।